Good morning all my dear students and welcome all of you in today's lecture. In previous two videos we have seen about classification of plants and characteristic features of various plants which comes under subkingdom Cryptogams. So today we will see about characteristic features of the plants which comes under subkingdom Phanerogams. So let's start with this lecture. So firstly we will see the general characteristics about subkingdom Phanerogams. So when you heard this word Phanerose, so what is meant by Phanerose? So Phanerose nothing but visible. Those plants whose reproductive structures are visible, these all plants are called as Phanerogams. And these Phanerogams are commonly called as seed producing plants. Seed produce करने वाले सभी plants को Phanerogams कहते हैं. और एक बात यहाँ पे ध्यान में रखनी है, seeds के साथ साथ fruit bearing plants को भी हम Phanerogams कहते हैं. Then next character of Phanerogam is these plants have special structures for reproduction which are visible. So कौन से structures है जो reproduction के लिए Phanerogams में useful है? So that structure is nothing but flower, and flower are easily visible with our naked eyes. Then next character is in the process of reproduction seeds are formed in the Phanerogams. So these seeds are mainly composed of two component, that is embryo and stored food. जो component seed के seed Phanerogams के दिखाते हैं वही components हमें gymnosperms में rarely मिलते हैं, but यहाँ पे आपको embryo and stored food ऐसे दो component clearly दिखेंगे. The next character is during germination of the seed stored food is used for initial growth of the embryo. जब हम seed soil में sown करते हैं तो initially germinate होने के लिए जो भी energy requirement है that energy requirement is fulfilled by stored food. और ये stored food nothing but cotyledons. Then these Phanerogams are classified into gymnosperms and angiosperms on the basis of position of seed. So seed is in the fruit or without fruit. On the basis of this thing, Phanerogams are divided into two divisions, that is gymnosperms and angiosperms. One by one we will see characteristics of each and every division. Now first division, that is gymnosperms. So these gymnosperms word gives us its meaning. When we divide this gymnosperm word into two different words, that is gymnos and sperms. So gymnos means naked and sperms means seeds. So those plants whose seeds are visible with naked eyes, these plants are called as gymnosperms. As well as we can say seeds of these plants do not have natural coverings, and that's why only they are visible with naked eyes. As well as these gymnospermic plants do not form fruits, and because of these two reasons, that is seeds without natural covering and without fruits, these plants are called as gymnospermic plants or gymnosperms. Next character is gymnosperm are mostly evergreen, perennial and woody plants. So what is meant by evergreen? Then throughout year these plants are green in color. Then what is meant by perennial? So perennial means the plant which complete its life cycle in more than 2 years. Suppose किसी plant को एक year चाहिए life cycle complete करने के लिए तो उस plant को हम कहते हैं annual. वैसे gymnosperms मोर देन 2 years तक सर्वाइव हो सकते हैं या मोर देन 2 years दे रिक्वायर्ड टू कम्प्लीट देयर लाइफ साइकिल, दैट्स व्हाई gymnosperms आर कॉल्ड एज पेरेनियल. एंड एज वेल एज gymnosperms आर वुडी प्लांट्स. हियर अगर आप डायग्राम में देखेंगे तो दिस पार्ट दैट इज स्टेम, इट इंडिकेट्स दिस इज वुडी प्लांट. देन नेक्स्ट कैरेक्टर इज द स्टेम ऑफ दिस प्लांट्स इज इरेक्ट एंड इट इज विदाउट ब्रांचेस. सो हियर अगेन वेन वी observe this figure of cycas, so we look stem which is very erect and it do not contain branches. So it is the unique feature of gymnosperm that stem is without branches. The next character is the leaves of this gymnospermic plant form a crown. Here again on the tip of this stem there is a formation of leaves, and these all leaves forms a crown like structures. So in this way these are the general features of gymnosperms. Moreover
when we see characteristic features of gymnosperms, so these are vascular plants. As I said earlier, pteridophyte, gymnosperms and angiosperms, these all are vascular plants, means they are having xylem and phloem for transportation of food and minerals or water, etc. Then next important feature is gymnospermic plants are well differentiated into root, stem, leaves. जैसे हम फेनोलोगैम्स को डिफाइन करते समय इस तरह से डिफाइन करते हैं कि फेनोलोगैम्स आर द प्लांट्स हु पजेस ट्रू प्लांट स्ट्रक्चर्स लाइक रूट, स्टेम एंड लीव्स. सो जिम्नोस्पर्मिक प्लांट्स हैविंग ऑल दीज स्ट्रक्चर्स. देन नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फीचर इज दीज प्लांट्स बियर मेल एंड फीमेल फ्लावर्स ऑन डिफरेंट स्पोरोफिल्स ऑफ द सेम प्लांट. सो स्पोरोफिल्स मीन्स वॉट? दिस इज नथिंग बट अ ग्रुप ऑफ लीफ. दिस ग्रुप ऑफ लीव्स फॉर्म्स अ स्ट्रॉबेरी or we can say cone, and these sporophylls are separate for two gender, that is male sporophyll and female sporophyll. Actually these sporophylls are helps in sexual reproduction in gymnosperms. So in this way these male and female sporophylls are on the same plant in case of gymnosperms. Then next character, what is about reproduction? So when we see about reproduction in gymnosperms, so gymnosperms reproduce by sexual way. Then these plants are having well differentiated root system, then well differentiated stem, well differentiated leaves. So iski height bhi baki ke angiospermic plant ki tarah jyada tall bhi rehti hai, as well as width bhi unki jyada rehti hai. To yahan pe aap figure mein dekh sakte ho, there is a one example, that is giant redwood tree, जिसको सिकोइया भी कहा जाता है. ये ट्री, इसकी हाइट लगभग 316 फीट, मींस अप टू 96 मीटर तक ये जिम्नोस्पर्मिक प्लांट की हाइट है. और विड्थ की बात करेंगे तो नियर अबाउट 34 फीट डायमीटर और विड्थ इस जायंट रेडवुड ट्री की है. तो इतने वेल डेवलप्ड जिम्नोस्पर्मिक प्लांट्स ये रहते हैं. देन लास्ट वन, विच आर द एग्जाम्पल्स ऑफ दिस जिम्नोस्पर्म्स? So famous example cycas, then Christmas tree, all of you know about this plant, then thuja, generally hum garden mein ye plant dekhte hai jisko hum mor pankhi bhi kehte hai, then pine, which is an forest plant jisko hum devdar bhi kehte hai. These all are gymnospermic plants. So this is about general characteristic features of gymnosperms. Now second division, that is angiosperms. Here again, when we divide this angiosperm word into two separate words, that is angios and sperms, so we get meaning. Angios means covered and sperms means seeds. That means we can define angiosperms like the plants with covered seeds. So covered kaise karenge seeds? To with the help of fruit wall these seeds are covered. So covered seeds carry karne wale plants ko hum kehte hain angiosperms. The next character of this angiosperm is these seeds have natural covering, jo maine aapko abhi bataya. Then these plants bears fruits, and because of these two reasons these plants are called as angiospermic plants or angiosperms. The next character, angiosperms are mostly evergreen and deciduous. Here what is meant by deciduous? Then so in summer season these plants defoliate their leaves, means what? In summer season mein wo apne leaves defoliate kar dete hai, and again on the onset of rainy season in plants mein phir se new leaves tayar hote hai. So this type of nature is called as deciduous. So evergreen to jo maine aapko abhi bataya ki throughout year ye plants green hi rahenge, to aise dono category ke plants angiosperm is division mein aate hai. The next character of this angiospermic plant is these plants are maybe annual, maybe biennial or maybe perennial, means what? विद इन द ईयर लाइफ साइकिल कम्प्लीट करने वाले भी प्लांट्स है, टू ईयर्स में लाइफ साइकिल कम्प्लीट करने वाले भी प्लांट्स है, एज वेल एज मोर देन टू ईयर्स में लाइफ साइकिल कम्प्लीट करने वाले भी प्लांट्स एंजियोस्पर्मिक कैटेगरी में आते हैं. एंड स्टेम की अगर बात करेंगे तो दीज एंजियोस्पर्म्स आर वुडी और हर्बेशियस स्टेम बियरिंग प्लांट्स. वॉट इज इन बाय वुडी? सो हार्ड नेचर इज देयर, एंड हर्बेशियस मीन्स फ्लेशी ग्रीन, and some watery stem is there. So in this way woody or herbaceous, both type of stems are found in angiospermic plants. The next,
This stem is erect or may be bended also. So in gymnosperms we saw stem is erect only, but in case of angiosperms it may be bent and this stem is with branches. जैसे कि gymnosperm में हमने देखा stem is without branch, but in case of angiosperm these stems are with branches. Then next character of angiosperm is reproduction method. So angiosperms reproduce by both the way, that is sexual way and asexual way. So sexual way means all of you know fusion of gamete is there, and as well as these angiosperms show asexual reproduction. So here one word is there, vegetative propagation, means asexual reproduction is also called as vegetative propagation. So what is the exact meaning of this vegetative propagation? So by using a plant part we can generate or we can form a new plant. This is called as vegetative propagation. एक सिंपल एग्जांपल मैं यहाँ पे देना चाहूँगा. हमारे हर एक के घर में पोटैटो ट्यूबर्स रहते हैं. सो अगर आप कंटिन्यूसली 8 to 10 डेज पोटैटो बिना यूज किए उनको एक ही जगह पे अगर रखते हो तो आपको 8 to 10 डेज के बाद वहाँ पे ग्रीन स्प्राउट्स मिलेंगे, और इन्हीं ग्रीन स्प्राउट्स को और ये नियर बाय पोर्शन को अगर हमने कट करके सॉइल में लगाया तो न्यू पोटैटो प्लांट वहाँ पे ग्रो होता है. सो सच टाइप ऑफ टेक्निक इज कॉल्ड एज वेजिटेटिव प्रोपागेशन और असेक्सुअल रिप्रोडक्शन. सो इन दोनों तरीके से एंजियोस्पर्म्स में रिप्रोडक्शन होता है. जैसे कि मैंने आपको टॉलेस्ट जिम्नोस्पर्म बताया सिकोइया, उसी तरह से एंजियोस्पर्म में भी एक टॉलेस्ट एंजियोस्पर्म है, दैट इज यूकेलिप्टस. अप टू 100 मीटर तक हाइट इस प्लांट की रहती है. एज वेल एज स्मॉलेस्ट एंजियोस्पर्म इज ऑल्सो देयर, दैट इज उल्फिया, वेरी स्मॉल, ये माइक्रोस्कोपिक है, इवन एमएम में इसकी साइज रहती है. दैट मीन्स वी कैन से दीज एंजियोस्पर्म्स आर रेंजेस फ्रॉम माइक्रोस्कोपिक टू मैक्रोस्कोपिक. सो दीज आर द जनरल कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स ऑफ एंजियोस्पर्म्स. हियर ऑल्सो दीज आर टू एग्जाम्पल्स, दैट इज मैंगो एंड ब्रिंजल. दीज ऑल आर एंजियोस्पर्मिक प्लांट्स. इन दोनों प्लांट्स के केस में अगर आप देखेंगे तो सीड्स आर नॉट विजिबल विथ नेकेड आइज, दे आर कवर्ड बाय फ्रूट्स. सो नाउ वी विल सी the two classes belongs to the division angiosperm, that is monocots and dicots. So one by one we will see. First class, that is monocotyledons. Here word monocotyledons explain its meaning, that is mono means single. So the plants whose embryo or whose seeds bear single cotyledon, these plants are called as monocotyledonous plants. Then next important character of this monocotyledon is they have advantageous root system. इस फिगर में जो कि मेज की है यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो दिस इज द रूट पार्ट. यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो फाइबरस लाइक रूट आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं, एंड दीज फाइबरस लाइक रूट टुगेदर फॉर्म एडवांटेजियस रूट सिस्टम. तो इस कैटेगरी में आने वाले जितने भी रूट्स है ये रूट सॉइल में बहुत डेप्थ तक नहीं जाते, शैलो डेप्थ तक ही ये रूट प्रेजेंट रहते हैं और वहीं पे वो एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर एंड मिनरल्स ये फंक्शन परफॉर्म करते हैं. सो सच टाइप ऑफ एडवांटेजियस रूट सिस्टम इज फाउंड इन मोनोकोटिलिडोनस प्लांट्स. देन नेक्स्ट कैरेक्टर इज स्टेम इज रेयरली ब्रांच्ड. अगेन हियर व्हेन यू ऑब्जर्व दिस फिगर यू विल सी दैट दिस स्टेम डू नॉट हैविंग ब्रांचेस. सो स्टेम इज विदाउट ब्रांच. सो अगर आप मेज के साथ साथ ये बाकी के प्लांट भी देखते हैं, जवार, बाजरा, राइस, तो इन भी इन्हीं प्लांट्स में भी आपको स्टेम के ऊपर ब्रांचेस नहीं दिखेंगे. तो रेयरली ब्रांच स्टेम आपको ये मोनोकोटिलिडोन्स में मिलता है. देन नेक्स्ट कैरेक्टर, लीव्स जनरली हैव पैरेलल वेनेशन. एक्चुअली लीव वेनेशन के दो टाइप्स है, एक है पैरेलल लीव वेनेशन और दूसरा है रेटिकुलेट लीव वेनेशन. उसमें से मोनोकोटिलिडोन शो पैरेलल लीफ वेनेशन. सो व्हाट इज मीन बाय पैरेलल लीफ वेनेशन? सो कम हियर अगेन. सो दीज लीव्स आर लेंथी, एंड इन दीज लेंथी लीव्स देयर आर वेरियस वेन्स विच आर पैरेलल टू ईच अदर. मतलब बेस से लेके टिप पोर्शन तक वेन्स यहाँ पे ग्रो होते हैं और ये वेन्स एक दूसरे को पैरेलल होते हैं, कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करते. और आपको ये लीफ बेस से लेके टिप तक, फिर से अगर आप देखेंगे बेस से लेके टिप तक ये आपको पूरा फ्लैट दिखेगा. सो ओनली बिकॉज ऑफ दिस पैरेलल लीफ फिनिशन. देन नेक्स्ट कैरेक्टर इज द फ्लावर्स आर जनरली ट्राइमेरस. हियर द ट्राई मीन्स थ्री एंड मेरस मीन्स पेटल्स.
तो जो मोनोकॉटिलेडोनस प्लांट्स फ्लावर्स प्रोड्यूस करते हैं, इन फ्लावर्स में थ्री पेटल्स रहते हैं, दैट्स व्हाई फ्लावर्स को कहते हैं ट्राइमेरस फ्लावर्स। एंड लास्ट, विच आर द कॉमन एग्जाम्पल्स ऑफ मोनोकॉटिलेडोन्स, तो जनरली वी कैन से ऑल सीरियल्स आर मोनोकॉटिलेडोन्स, जैसे कि एग्जाम्पल है मेज, ज्वार, बाजरा, राइस एटसेट्रा। नाउ सेकेंड क्लास, दैट इज डाइकॉटिलेडोनस प्लांट्स और डाइकॉटिलेडोन्स। हियर ऑल्सो द मीनिंग डाइकॉटिलेडोन्स एक्सप्लेन इट्स डेफिनेशन, द प्लांट्स हूज सीड्स हैविंग टू कॉटिलेडोन्स इन देयर एम्ब्रियो इज कॉल्ड एज डाइकॉटिलेडोनस प्लांट। सो दो कॉटिलेडोन इन प्लांट्स में रहते हैं या उनके सीड में रहते हैं। देन नेक्स्ट कैरेक्टर इज अबाउट रूट सिस्टम, सो डाइकॉटिलेडोन्स हैव टैप रूट सिस्टम। हियर अगेन इज अ फिगर ऑफ वेरियस पल्सेस क्रॉप्स, सो हियर देयर इज अ वन मेन रूट। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये मेन रूट है जो सेंटर में है, जिसकी लेंथ भी ज़्यादा है। अब ये डाइकॉटिलेडोनस प्लांट में ये मेन रूट सॉइल में बहुत डीप जाता है, वाटर मिनरल्स ऑप्टेन करने के लिए इसकी ग्रोथ ज़्यादा होती है, इसके लिए इस मेन रूट को हम कहते हैं टैप रूट। और इसी टैप रूट को लैटरल स्मॉल स्मॉल रूट्स तैयार होते हैं, जिनको प्राइमरी रूट, सेकेंडरी रूट्स भी कहा जाता है, जो नियर बाई एरिया के वाटर एंड मिनरल्स को एब्जॉर्ब करते हैं। दैट मीन्स इन टैप रूट सिस्टम देर इज ए मेन रूट एंड वेरियस प्राइमरी एंड सेकेंडरी रूट्स आर देयर। सो सच टाइप ऑफ रूट सिस्टम इज फाउंड इन डाइकॉटिलेडोन्स। देन नेक्स्ट कैरेक्टर इज स्टेम इज ब्रांच्ड, जैसे कि हमने मोनोकॉट्स में देखा स्टेम इज अनब्रांच्ड और रेयरली ब्रांच्ड, व्हाइल इन डाइकॉटिलेडोन स्टेम इज ब्रांच्ड। यहाँ पे भी आप फिगर में देख सकते हो कि स्टेम के ऊपर वेरियस ब्रांचेस है। देन व्हेन वी थिंक अबाउट लीफ वेनेशन पैटर्न, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि देर आर टू टाइप्स ऑफ वेनेशन, दैट इज पैरेलल एंड रेटिकुलेट। सो इन डाइकॉटिलेडोनस प्लांट देर इज ए रेटिकुलेट वेनेशन। कम हियर अगेन इन दिस फिगर, When you observe this leaf, तो यहाँ पे आपको एक सेंटर में मिडरिप दिखती है, एक जो सेंट्रल वेन हम कहेंगे, साइड में पैरेलल वेन्स है, बट विद इन दिस पैरेलल वेन्स देयर आर ऑल्सो स्मॉल स्मॉल वेन्स विच आर इंटरसेक्ट विथ ईच अदर। सो सच टाइप ऑफ वेन्स फॉर्म्स अ नेट लाइक पार्ट एंड सच नेट लाइक वेनेशन पैटर्न इज कॉल्ड एज रेटिकुलेट वेनेशन। सो ये भी हम एक डिफरेंस के तौर पे कह सकते हैं कि मोनोकॉट्स हैविंग पैरेलल लीफ वेनेशन व्हाइल डाइकॉटिलेडोन्स हैविंग रेटिकुलेट लीफ वेनेशन। नेक्स्ट कैरेक्टर इज अबाउट फ्लावर, सो इन मोनोकॉट्स फ्लावर्स आर ट्राइमेरस व्हाइल इन डाइकॉट्स फ्लावर्स आर पेंटामेरस। व्हाट इज माय पेंटामेरस, पेंटा मीन्स फाइव, सो फाइव पेटल्स विल बी देयर एंड इन केस ऑफ मोनोकॉट्स थ्री पेटल्स आर देयर, सो दीज फ्लावर्स आर पेंटामेरस। Then, which are the examples of this dicotyledonous plant? So, groundnut, gram, tur. That means, commonly we can say all pulses belongs to the group dicotyledons. So, in this way, these are the common characteristic features of dicots. Now, we will see some major characteristics of monocots and dicots, जो कि हमने देखे हैं, but एक summarize करेंगे। यहाँ पे व्हाट इज मीन बाय वन कॉटिलेडोन, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि सीड अगर हमने ओपन किया तो एक ही कॉटिलेडोन आपको यहाँ पे मिलेगा इन केस ऑफ मोनोकॉट्स। व्हाइल इन डाइकॉट्स यहाँ पे अगर आप देखेंगे सीड ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको दो कॉटिलेडोन्स दिख रहे हैं, दैट मीन्स डाइकॉटिलेडोनस सीड है। व्हाइल जो मैंने आपको फ्लावर के बारे में दो वर्ड बताए थे ट्राइमेरस एंड पेंटामेरस, तो यहाँ पे देखिए थ्री रेड कलर के पेटल्स आपको दिख रहे हैं, दीज थ्री पेटल्स आर नथिंग बट ट्राइमेरस अरेंजमेंट ऑफ फ्लावर। व्हाइल इन डाइकॉट अगर आप देखेंगे पिंक कलर के नियर अबाउट फाइव पेटल्स है, सच टाइप ऑफ अरेंजमेंट इज कॉल्ड एज पेंटामेरस टाइप ऑफ अरेंजमेंट। तो दिस इज द ट्राइमेरस एंड पेंटामेरस फ्लावर। देन नेक्स्ट जो वर्ड मैंने आपको बताया था अबाउट लीफ फेनेशन, दैट इज पैरेलल लीफ फेनेशन एंड नेट लाइक और रेटिकुलेट लीफ फेनेशन, तो यहाँ पे आप देख सकते हो पैरेलल लीफ फेनेशन में बेस से लेके टिप पोर्शन तक ऑल वेन्स आर पैरेलल टू ईच अदर, व्हाइल इन रेटिकुलेट टाइप ऑफ लीफ वेनेशन दीज वेन्स आर इंटरसेक्ट विथ ईच अदर। सो दिस इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन मोनोकॉट्स एंड डाइकॉट्स। नाउ वी विल सी द कंपैरिजन बिटवीन डाइकॉट्स एंड मोनोकॉट्स, और वी कैन से डिफरेंस बिटवीन डाइकॉट्स एंड मोनोकॉट्स। तो ये डिफरेंट एस्पेक्ट्स को ध्यान में रखते हुए हम ये डिफरेंस अंडरस्टैंड करेंगे।
उन एस्पेक्ट्स में हम सम इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट्स लाइक सीड, रूट, स्टेम, लीफ, फ्लावर, इनके बारे में देखेंगे। तो स्टार्ट वन बाय वन। फर्स्ट एस्पेक्ट इज और फर्स्ट कैरेक्टर इज सीड। तो डाइकॉट में ये सीड रहता है टू कॉटलीडॉन्स वाला, व्हाइल इन मोनोकॉट्स दिस सीड इज हैविंग सिंगल कॉटलीडॉन। देन नेक्स्ट कैरेक्टर इज रूट। इन केस ऑफ डाइकॉट रूट इज वेल डेवलप एंड देर इज ए वन प्राइमरी रूट जिसको हम कहते हैं टैप रूट। व्हाइल इन केस ऑफ मोनोकॉट्स देर आर ऑल फाइबरस रूट्स, देर इज ए नो मेन रूट। सो वी कैन से डाइकॉट हैविंग टैप रूट सिस्टम एंड मोनोकॉट हैविंग एडवांटेजियस रूट सिस्टम। देन नेक्स्ट कैरेक्टर इज स्टेम। व्हेन वी थिंक अबाउट स्टेम, सो इन केस ऑफ डाइकॉट दिस स्टेम इज स्ट्रांग एंड हार्ड, फॉर एग्जाम्पल बनियन ट्री। व्हाइल इन केस ऑफ मोनोकॉट्स वेरियस टाइप्स ऑफ स्टेम्स आर फाउंड लाइक हॉलो स्टेम, फॉर एग्जाम्पल इन केस ऑफ बाम्बू दिस हॉलो स्टेम वी ऑब्जर्व। देन फॉल स्टेम ऑल्सो वी कैन से सुडो स्टेम, सो इन केस ऑफ बनाना सच टाइप ऑफ स्टेम इज ऑब्जर्व। देन डिस्क लाइक स्टेम, बेस्ट एग्जाम्पल इज ओनियन। सो वेरियस टाइप्स ऑफ स्टेम्स आर फाउंड इन मोनोकॉट्स। देन नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फीचर इज और कैरेक्टर इज लीफ। सो वेन वी थिंक अबाउट लीफ, फर्स्टली वी विल थिंक अबाउट leaf venation pattern. So in case of dicot there is a reticulate leaf venation, while in case of monocot there is a parallel leaf venation. This is the difference point. Then last one is flower. So as I told you earlier, there is a pentamerous type of arrangement in dicots and trimerous type of arrangement in monocots. But in case of dicot, sometimes there may be four petals also. Such type of arrangement is called as tetramerous. So this is the comparison or difference between dicots and monocots. Up to this we have covered all the plants or all the divisions belongs to subkingdom cryptogams and phanerogams. Now we will see the difference between cryptogams and phanerogams. Actually this is the last topic of this chapter, that is comparison between cryptogams and phanerogams. So let's start. When we think about cryptogams, so cryptogams are the plant which produce spores, and while phanerogams are the higher plants which produce seeds. So in simple language we can say cryptogams produce seeds, cryptogams produce spores while phanerogams produce seeds. The next different point is about division. So in cryptogams there are three divisions like thallophyta, bryophyta, pteridophyta. While in phanerogams there are two divisions like gymnosperms and angiosperms. And then next, method of reproduction. So in case of cryptogams, mostly plants are reproduced by or with the help of spores, while phanerogams are reproduced with the help of gametes, जिसको हम कहते हैं sexual method. Means simple language में हम ऐसा कहते हैं कि क्रिप्टोगैम्स रिप्रोड्यूस मोस्टली बाय असेक्सुअल वे, व्हाइल फैनोरोगैम्स मोस्टली प्रोड्यूस बाय सेक्सुअल वे। देन नेक्स्ट डिफरेंस पॉइंट इज अबाउट ट्रू प्लांट स्ट्रक्चर्स। सो क्रिप्टोगैम्स में वेल डिफरेंशिएटेड स्टेम, लीव्स एंड रूट्स एब्सेंट रहते हैं एक्सेप्ट टेरिडोफाइट्स, व्हाइल इन केस ऑफ फैनोरोगैम्स देयर इज ए वेल डिफरेंशिएटेड प्लांट बॉडी, दैट मीन्स बॉडी इज डिफरेंशिएटेड इंटू स्टेम, लीव्स एंड रूट्स। Then next important difference point is about vascular system. So cryptogams में well developed vascular system present नहीं रहती है except pteridophytes, while in case of phanerogams there is a well developed vascular system. Here vascular system means conducting system, that means xylem and phloem. Then next, these cryptogams contain hidden reproductive organ. जैसे कि meaning में ही बताया था cryptos means hidden, तो क्रिप्टोगैम्स के रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हिडन रहते हैं, वाइल इन केस ऑफ फैनोरोगैम्स दीज रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स आर वेल डेवलप और हम इजीली देख भी सकते हैं, दैट मीन्स फ्लावर। देन दीज क्रिप्टोगैम्स रिक्वायर एक्सटर्नल वाटर फॉर फर्टिलाइजेशन, जैसे कि मैंने आपको ब्रायोफाइट्स में बताया था। फॉर वेजिटेटिव ग्रोथ दे रिक्वायर्ड मॉइस्ट सॉइल एंड फॉर रिप्रोडक्टिव ग्रोथ दे रिक्वायर्ड वाटर, बट सच टाइप ऑफ characters are not found in phanerogams. So phanerogams do not require water for their fertilization purpose. Then cryptogams are also called as seedless
seedless plants, while phanerogams are called as seed bearing plants. Then next one, how new cryptogams are formed. So with the help of spores, new cryptogams are formed, while because of seed germination, new phanerogams are formed. एक सिंपल लैंग्वेज में हम कह सकते हैं कि न्यू क्रिप्टोगैम्स तैयार होते हैं स्पोर्स से, तो न्यू फेनोरोगैम्स तैयार होते हैं सीड से. तो इस तरह से हम इन दोनों में डिफरेंस बता सकते हैं. देन नेक्स्ट पॉइंट इज, दीज क्रिप्टोगैम्स आर लेस इवॉल्व प्लांट्स व्हाइल फेनोरोगैम्स आर कंपेरेटिवली वेल इवॉल्व. यहाँ पे लेस इवॉल्व एंड वेल इवॉल्व, इसका मीनिंग क्या है? तो ट्रू प्लांट स्ट्रक्चर, दैट मीन्स रूट, स्टेम, लीव्स, दीज आर एबसेंट इन क्रिप्टोगैम्स. So we can say there is a less evolution in these cryptogams. But in phanerogams, body is well differentiated into root, stem and leaves. Then last point, the examples of cryptogams. So algae, mosses, liverworts, ferns, these are the examples of cryptogams. While monocots, dicots, conifers, nitophytes, cycads are the examples of phanerogams. So in this way we can compare between cryptogams and phanerogams. So this is about this whole chapter. This chapter is divided into three parts. So firstly आपने दो part देखे हैं, this is the third part. तो एक बार हम तीनों parts को summarize करेंगे. First part में हमने देखा था classification of plants, किस तरह से plants को classify किया गया है. Then second part में हमने देखा कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स ऑफ सब किंगडम क्रिप्टोगैम्स, जिसमें हमने थैलोफाइट्स, ब्रायोफाइट्स एंड ट्रूडोफाइट्स के बारे में देखा था. एंड इन दिस टुडेज लेक्चर वी हैव सीन अबाउट कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स ऑफ सब किंगडम फेनोरोगैम्स, जिसमें हमने जिम्नोस्पर्म्स, एंजियोस्पर्म्स, एंजियोस्पर्म्स के दो क्लास मोनोकॉटलीडॉन्स, डाइकॉटलीडॉन्स, इनके जनरल कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स देखे हैं. सो दिस इज अबाउट दिस टॉपिक. अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे स्क्रीन पे जो नंबर दिख रहा है उस नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हो, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा. देन इन नेक्स्ट लेक्चर वी विल स्टार्ट आवर न्यू टॉपिक. सो थैंक यू सो मच एंड बेस्ट लक फॉर योर स्टडीज़.